अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रेसिपीज़ बाय पंकज। आज हम बनाने जा रहे हैं मलाई बोटी। सबसे पहले अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए करते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। हमने लिया है एक कटिंग बोर्ड, उसके ऊपर हम चिकन को छोटा छोटा काट लेंगे। हमारा चिकन अच्छी तरह से कट चुका है। अब हम इसे बाउल में डाल देंगे और मैरिनेट करेंगे। मैरिनेशन के लिए हमने ली है हरी चटनी 1 कप, दही 1 कप, मलाई 1 कप, गार्लिक पाउडर 1 टीस्पून, butter 1 tablespoon, lemon juice 2 tablespoon, black pepper 1 teaspoon, जीरा पाउडर 1 teaspoon and salt to taste। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और चिकन को हम 1 घंटे के लिए मैरिनेट कर देंगे। हम धुआं देके चिकन को 10 सेकंड्स के लिए धुआं देने के बाद हम इसे मिक्स कर देंगे और थ्रो ऐड कर देंगे वुड स्क्यूअर्स में। ऐसे ही वुड स्क्यूअर्स में डालते जाना है और यही प्रोसेस हम दोहराते जाएंगे। देखिए हमारे सारे स्टिक्स तैयार हो चुके हैं। अब हम लेंगे एक पैन, उसमें हमने ऑयल गरम कर दिया है। अब हम इसमें मलाई स्टिक्स ऐड करेंगे और लो मीडियम हीट पे पका लेंगे 10 मिनट के लिए। ये देखिए मलाई बोटी अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। उम्मीद है आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी। देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखें और दुआ में याद रखें। अल्लाह पमान।